नमस्कार आप सबको। एक बहुत ही अहम मुद्दे को लेकर मुखातिब हूं इस वीडियो के जरिए आप सबसे। हमारे फाजिलका में सामाजिक, धार्मिक और आध्यात्मिक क्षेत्र में एक बहुत उम्दा शख्सियत जो हम सबके लिए बहुत बड़ी प्रेरणा स्रोत हैं, श्री मिल्खराज बागला जी। उनका देहावसान 26 जनवरी 2023 को हुआ था और भौतिक तौर पर उस दिन वो हम सबसे हमेशा के लिए बिछड़ गए। उस महान आत्मा की याद में इस साल 26 जनवरी 2024 को HLA टाइपिंग और ब्लड डोनेशन कैंप का आयोजन किया जा रहा है विशाल मेगा मार्ट के ऊपर बनी बिल्डिंग में ड्रीम इंस्टीट्यूट की तरफ से। आप सबसे विनम्र निवेदन है कि आप सब इस ब्लड डोनेशन कैंप में और HLA टाइपिंग टेस्ट का जो कैंप है उसमें आप शिरकत कीजिए, ब्लड डोनेट कीजिए, HLA टाइपिंग में अपना योगदान दीजिए ताकि उस महान आत्मा की स्मृति को हमेशा के लिए हम जिंदा रख सकें और उनको याद कर सकें। मैंने अपना नाम HLA टाइपिंग टेस्ट और ब्लड डोनेशन दोनों में दिया है। उम्मीद है कि आप भी इस पुण्य कर्म में, इस पुण्य कार्य में अपना योगदान देंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।